आपने आज तक कई ऐसे लोग देखे होंगे जो अपने लिए घर बनाने में लाखों करोड़ों खर्च कर देते हैं, पर आज हम आपको एक व्यक्ति से मिलाएंगे जिन्होंने पक्षियों के लिए घर बनाने के लिए 20 लाख रुपए खर्च कर डाले। मिलिए भगवान जी रूपापारा से। गुजरात के रहने वाले 72 साल के भगवान जी ने 140 फीट लंबा, 70 फीट चौड़ा और 40 फीट ऊंचा शिवलिंग के आकार का एक चिड़ियाघर बनाया है, जिसमें उन्होंने मटकों को कुछ इस तरीके से जोड़ा है ताकि पक्षी यहाँ आकर मटकों के अंदर घर बनाकर रह सके। ये चिड़ियाघर बनाने के लिए भगवान जी ने लगभग 20 लाख खर्च कर दिए। ये चिड़ियाघर इतना यूनिक है कि देश भर से लोग इसे देखने यहाँ आ रहे हैं।